भारतीय रसोई घरों में आमतौर पर उपलब्ध कुछ सामग्री लंबे समय तक चलने वाली बीमारियों से राहत पाने के लिए काम आ सकती है। उन्हीं सामग्रियों में से एक सामग्री है इलायची, जो गले में दर्द और खराश को कम करने के लिए जानी जाती है। अगर दोस्तों आप रोजाना सुबह उठकर इलायची का उबला पानी पियोगे तो इसे पीने से आपकी ढेरों बीमारियों का इलाज एक साथ हो जाएगा। जहां इलायची मुंह की दुर्गंध दूर करने का काम करती है, वहीं इसका पानी स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है। इससे एक नहीं बल्कि कई बीमारियां दूर होती है, साथ ही साथ ये आपकी सेहत के लिए भी बहुत लाभदायक होता है। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इलायची को किस प्रकार के समाधान के तौर पर प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो हिमाचली हर्बल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। सर्दी और खांसी में इलायची कैसे मददगार होती है? दरअसल दोस्तों, इलायची से निकलने वाला तेल एक उपयोगी उत्तेजक है। ये एंटीसेप्टिक होता है, जो पाचन तंत्र को सही रखने में मदद करता है। सर्दी और खांसी को भी ठीक करता है। गले की खराश और सर्दी का मुख्य कारण आंतों में जमा हुआ विषाक्त पदार्थ होता है। इससे इम्यून सिस्टम भी प्रभावित होता है। इसलिए इलायची का सेवन पाचन समस्याओं को समाप्त करने के लिए किया जाता है। इलायची में मौजूद शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट स्वास्थ्य को बढ़ावा देने वाले गुणों के लिए जाने जाते हैं। इसकी एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण दर्द और सूजन को कम करते हैं, खास करके म्यूकस मेम्ब्रेन यानी कि लेसम झिल्ली के अलावा मुंह और गले के सूजन को भी खत्म करता है इलायची। अब बात करते हैं कि कफ और खांसी में कैसे इस्तेमाल करें इलायची। उसके लिए एक चुटकी इलायची पाउडर और एक चुटकी सेंधा नमक और एक चम्मच देसी घी, आधा चम्मच शहद को लेकर अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। इसके बाद इसका सेवन आप कर सकते हैं। यह मिश्रण खांसी से तत्काल राहत प्रदान करने के लिए जाना जाता है। सूखी खांसी के लिए उपचार। आयुर्वेदिक विशेषज्ञ के अनुसार हरी इलायची और लौंग का मिश्रण एक अच्छा विकल्प हो सकता है। यह आपके फेफड़ों को प्रभावित करने वाले प्रदूषण और धूल के कणों के कारण गले में होने वाली जलन से बचाता है। गले की खराश के लिए कैसे उपचार में ला सकते हैं इलायची को? उसके लिए पानी में एक इलायची को डाल दीजिए और पानी को गुनगुना कर लीजिए। इसे सुबह और शाम को गरारे करने से गले की खराश दूर हो जाती है। अगर खांसी और जकड़न से परेशानी हो तो कैसे इलायची का उपयोग किया जाए जिससे इसका उपचार हो सके? उसके लिए इलायची और मिश्री को 3:1 अनुपात में ले लें और इनका पाउडर बना लें। प्रभावी परिणामों के लिए दिन में कम से कम 2 से 3 बार पानी के साथ इस मिश्रण को एक चम्मच ले लीजिए। इससे खांसी और जकड़न में राहत मिलेगी और दिमाग की शक्ति बढ़ाने के लिए भी इलायची बेहद ही फायदेमंद है। तो दोस्तों, ये है इलायची के फायदे, यानी कि गुणकारी इलायची के फायदे। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जुड़े रहिए हिमाचली हर्बल के साथ। अब दीजिए मुझे इजाजत, मिलते हैं कल आपसे एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।